अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और फिट फाट होंगे। तो बिस्मिल्लाह पढ़ के दोस्तों आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। और अभी आए मास्टर के पास। देख सकते हैं दोस्तों, ये मैं अभी कार्टन लाया हूँ। ये क्यों लाया हूँ आपको अंदर जाके बताता हूँ कि ये मैं किस लिए लाया हूँ और किस काम के लिए लाया हूँ। तो दोस्तों मास्टर केज को देखें, माशाल्लाह साफ़ सुथरा। और ये जगह देखें, ये हमारे परिंदों के काम इतना गंदा किया हुआ है। तो अभी ये इसलिए लाया हूँ क्योंकि हम लोगों ने दोस्तों ये चिक्स जो है रिंगने के सारे सेल कर दिए। तो ये अभी उठाते हैं और इसमें जाते हैं और जिसको दिए हैं उसको दे के जाते हैं। तो बिस्मिल्लाह पढ़ के अभी इसको इधर रखते हैं, इसको इधर रखते हैं और बिस्मिल्लाह पढ़ के इन दोनों को नीचे लेके जाएंगे। ठीक हो गया। और अभी इनको उठाते हैं। ये इसका ये डिब्बे से शेयर से डिब्बा हटा देते हैं ताकि इनको मैंने सुबह सुबह दाना डाल दिया था, ये क्या बोलते हैं, गंदम, ताकि ये अपने बच्चों को खाना खिला दें। फिर हम इनको लेके जाएंगे। उठ जाओ मेरे बच्चों। हाँ माशाल्लाह, ये देखो। और अभी इनका आज आखिरी लम्हात हैं इनके। तो अभी हम इनको बिस्मिल्लाह करके उठाते हैं। ये एक उठा लिया, ये एक उठा लिया। ओए होए होए, ये तो आना नहीं चाह रहा दोस्तों। ओए होए होए, दुख दिए। तो ये एक आ गया, ये हो गया। और अभी इसके बाद दूसरा माशाल्लाह निकालेंगे। ये डर रहे हैं ना, तो इनके अभी ये देखें थोड़ी थोड़ी खुराक आई हुई है इनके अंदर पेरेंट्स से। ओए होए होए होए, ये तो लटक गया। इधर हो जा। ये दो हो गए और अभी ये तीसरा हो गया। ये हो गया अभी तीसरा हो गया, तीसरा माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, माशाल्लाह इनकी माशाल्लाह प्रोग्रेस चेक करें आप। ओए होए, बस। तो ये दूसरा हो गया, तीसरा और ये चौथा। ये हो गए 4। ये तो दोस्तों अभी इसका नेस्टिंग मटेरियल बदलना पड़ेगा क्योंकि ये काफ़ी गंदा हुआ पड़ा है। तो अभी हम आएंगे दोपहर को इंशाल्लाह, इनका नेस्टिंग मटेरियल चेंज करेंगे। और अभी हम इसको करते हैं बंद। ये इसको इस तरह से बंद कर दिया इसको। और ये भी बारी है नीचे वाली। ये सीखो जा, तू क्यों ऐसे पड़ा होता है हर टाइम। ये तो इधर आ जा ना, तू इधर आ जा। ओए होए होए होए, छोड़ इसको यार, ये क्या चीज़ है यार। तो ये अभी खामखाब ये इस तरह करेंगे। और अभी इनमें से उठाना है। अभी इनमें से देखिए, वो निकल जाओ। अभी इसको मेल को निकालना पड़ेगा। निकल जा। ऐसे है, गुड। अब इन दोनों को उठाते हैं, देखते हैं इन दोनों में से कौन सा हमें किसी और के लिए चाहिए था। तो इसको नीचे रखते हैं ताकि ये दुख ना जाए। और ये भी निकाल देते हैं। ओए होए, बहुत बुरा हाल हो गया मास्टर केज में। तोबा। चलो अभी इसको बंद कर दिया। ओए होए, नहीं एक तो रखना है वापस। हाँ, तो अभी इन दोनों में से देखते हैं दोस्तों। ये वाला मुझे मेल लग रहा है, ये वाला फीमेल। तो उसको वापस रखते हैं दोस्तों। इसको, और इसमें फ़र्क कितना है, तो इसको वापस रख लेते हैं। बाकी अपनी किस्मत दोस्तों इनकी। तो ये आ गया नीचे। निकल जा। ये आपको बच्चा वापस आ गया। चलो इसको रखो। हाँ चलो। तो अभी इसको वापस रख दिया दोस्तों। वीडियो बनाने में बहुत मुश्किल हो रही। और अभी ये देखें आप, ये वाला रख देते हैं इसको। ठीक हो गया। तो अभी ये 4 इधर हो गए। ओए होए,
अभी दोस्तों इनके जाने का टाइम हो गया, अभी हम इनको लेके जाएंगे इंशाल्लाह ये, और इनका नेस्टिंग मटीरियल भी चेंज करेंगे। और इनको देखें दोस्तों, इनके बच्चे बेचारों के चले गए, तो अभी दुआ करें दोस्तों कि ये दोबारा जो है ना अंडे दे दें और हमारे लिए कोई गुड न्यूज़ हो इनकी तरफ से। बस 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 बस, ये देखें ये गुस्सा हो रही, इसको देखेंगे गुस्सा हो रही, ये अपने बच्चों के लिए गुस्सा हो रही। देखें दोस्तों, ओए हमें भी थक गया। ये देखें दोस्तों, मेल फीमेल दोनों गुस्सा हो रहे हैं। बस बस ना ना, देखें दोस्तों काफ़ी गुस्सा हो रहे हैं, और नीचे वाले अंदर चले गए। तो अभी हमने इनको लेके जाना है, इनको ये बॉक्स में बंद हो गए, अभी ये दे के आते हैं हम लोग। हाँ हाँ बस, नहीं रो। और इनको देखें दोस्तों, ये भी इंशाल्लाह बहुत जल्द प्रोग्रेस देंगे इंशाल्लाह। इनको भी मैं गंदम भी डालता हूँ और मिक्स दाना भी डालता हूँ, तो दुआ करें दोस्तों आप लोग कि इनकी भी कोई ये कैसे चीख रहे हैं, ये देखें आप। अभी चुप हो गया, अभी चुप हो गया, अभी चुप हो गया। अभी चुप हो रहे हैं। अच्छा बस बस, नहीं रोना। जुदाई का दर्द तो होता है माँ पेरेंट्स को भी और बच्चों को भी, तो अल्लाह खैर करे दोस्तों। इनको दोबारा ब्रीड पर लाना था, इसलिए इनको भी चेंज करना था, तो इस वजह से दोस्तों बाकी अल्लाह खैर करे। तो हमने आज छोटी सी वीडियो बनाई है, तो ये थी हमारी दोस्तों आज छोटी सी वीडियो आज की। अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में इंशाल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।